बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के दिन का तीसरा मुकाबला जो कि खेला जा रहा है हेड ऑफिस वर्सेस लोसेल 11। मेहता भाई आप उधर की तरफ तो नहीं चले गए कैंप के आने के बाद लेगी मैच स्टार्ट। कामरान मैच का आगाज देंगे बैटिंग पे और उधर कामरान सामना करेंगे। कामरान ओवर का पहला बॉल लिए सामना करे फैज। पहली बॉल कैच ड्रॉप किया है यहाँ पे शोएब ने। बहुत ही स्टाइल में क्या ड्रॉप हुआ मैं आपको बताता चलूं। कामरान गुस्से से लाल पीले नीले पीले होते हुए पहली बॉल पे कैच ड्रॉप हुआ यहाँ पे फैज का। चल दे जी सर। कामरान एक मरतबा फिर ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए। अच्छा बॉल था, डॉट बॉल हुआ समीर के ऊपर। और बॉल सीधी कीपर के हाथों में। बता भाई हम सब आपके दुख में बराबर के शरीक हैं। देखती आंखों सुनते कानों आपको नबी का सलाम पहुंचे। और मैं बहुत परेशान हूँ। मैं यकीन माने में अपने दिल में अपना गम लिए बैठा हूँ कि आप समझ नहीं सकते। ये मेरे चेहरे की खुशी में एक मरतबा फिर कामरान ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए आए। बॉल की ग्राउंड शॉट है यहाँ पे। फील्डर मौजूद है इमरान। एक रन कंप्लीट हुआ। दूसरे के लिए जल्दी करनी पड़ेगी। 2 रन आ जाएंगे। पुअर थ्रो थी इमरान की जानिब से। वीडियो को एक बार मिलकर तमाम भाई शेयर कर दें। आप तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का शुक्रिया। तो फिर मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि ये क्या बना क्या है आपकी टीम के साथ। इतना अच्छा खेलती और अचानक से स्लिप होगी। देखिए कि हमारे जो लड़कों ने अच्छा खेला है लेकिन कुछ हमारे जो लड़के हैं वो छुट्टी पे हैं, वेकेशन पे हैं। कमेंट में बता दें किस किस भाई ने वीडियो को शेयर कर दिया है। इरफान चीमा आपने वीडियो को शेयर किया। काशी आपने किया है। जहीर अख्तर आपने वीडियो को शेयर किया है। आसफ कमाल बाजवा आपने किया है। असद खान आपने वीडियो को शेयर किया है कि नहीं। रासेल आपने वीडियो को शेयर किया कि नहीं। कमेंट में मुझे जरा बता दें। एक मरतबा फिर कामरान आए। अच्छा शॉट। बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रन के लिए। क्वालिफाई के बाद में आना पड़ेगा। तो देखते हैं इंशाल्लाह अगले टूर्नामेंट के लिए खेल का सफर खत्म हो गया। खेल की टीम को वहीं तक ही उनको बहुत बहुत धन्यवाद। कामरान ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए आए। बॉल की वाइट बॉल हो गई है। वाइट बॉल का इशारा दानिश हमारे दफोक है अंपायर एंड तार का दे रहे हैं। तारक द की सर्वेयर इन रूम प्रोजेक्ट तारक इन राउंड ऑफ applause में मिस्टर तारक थैंक फॉर इन द लाइक फाइट एंड तारिक भाई शुक्रिया आपका दिल से तहे दिल से मजबूर हूँ आपका। लव यू भाई लव यू। और बता भाई मैं आपको आपकी तरफ दोबारा मैं आज तो इसी वाले दिल छूट के आपको रो रहा है। कामरान ओवर का नेक्स्ट बॉल ये सामना कर रहे हैं समीर। उठा के खेलें इस बॉल को। यहाँ पे मिस फील्ड शोएब की जानिब से बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन के लिए। शोएब आज कुछ अच्छी फील्डिंग करते हुए नजर नहीं आ रहे। पहले एक कैच ड्रॉप किया। अभी बॉल को ना पकड़ सके। बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन के लिए। अच्छी फील्डिंग करनी पड़ेगी यहाँ पे। नॉकआउट स्टेज है। एक मरतबा फिर कामरान हैदर काजी ओवर का नेक्स्ट बॉल ये आए। बॉल की वाइट बॉल होगी ये भी।
ये दुख था हम लोग को। मैं इसीलिए 5 बॉल सीखूंगा हमारे स्कोर किसी भी वीडियो शेयर नहीं की थी। उन्होंने बताया ओ दोस्तों मैं आता हूँ आपकी तरफ। क्या बनाया तुसा वीडियो तो शेयर करो ना। ठीक है कमरा वीडियो शेयर ना कर सो मैं कल तो लाइव कोई नहीं आवना। लाइव बंद। कामरान हैदर गाजी और बाल के पीछे बाल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाद 4 रन के लिए। बहुत ही सेक्सी अंदाज में चौका देते हुए जमीन से कुछ मिटाया और तारे भाई को देखते हुए वाइल्ड पास किया। दोनों बड़े हॉट अंपायर हैं और हॉट एंड स्पाइसी अंपायर। किया छक्के के साथ फायज ने एक बुलंदो बाला छक्का फायज के बल्ले से आता हुआ। देखिए वकास भाई मुझे बता रहे हैं, उन्होंने मुझे पॉइंट किया कि नसीम भाई थोड़े भाई क्रिकेट मैन कम ऑन भी तो देखिए। दूसरी बॉल ग्राउंड शॉट है फैज की जानिब से। 2 रन आ जाएंगे। लेकिन 2 रन चाहिए और नसीब भाई नहीं है वकास भाई। आई डोंट थिंक सो कि वो इतने कमजोर टीम के मालिक हैं। आपको क्या लगता है, आप क्या कहना चाहते हैं जो मैच हारने के बाद जा रही हैं निकल रही हैं, ऐसे नहीं हो सकता। एक मरतबा फिर वसीम आए, बॉल की अच्छी बॉल थी, डॉट बॉल हो गई है। भाई वो चहल कदमी भी तो हो सकती है, रोटी खा के जैसे थोड़ा चहल कदमी करते हैं। मैं चलता हूँ वसीम एक मरतबा फिर आए, बॉल की यहाँ पे एज लगा, 1 रन कंप्लीट हुआ। बिल्कुल मैं देख पा रहा हूँ, लेकिन वो चहल कदमी परेशानी की नहीं लग रही मुझे वकास भाई। वो क्यों परेशान हो गए। 200 रियाल उन्होंने कहा जीता मार के जीता हुआ। आपको पता है 200 रियाल ऑन दी स्पॉट जीता है। वो सर अभी तक उनको 200 रियाल भी नहीं मिले, ये भी दुख है हम लोगों को। 200 रियाल वाली पेमेंट अभी तक। एक मरतबा फिर वसीम ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए, कैच ड्रॉप किया है यहाँ पे। 2 रन मुकम्मल। सिराज अहमद, MD रुबैन मोस्ट वेलकम। शाहजेब शाह वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। मुर्शद कैसे हैं आप? वकास भाई की तरफ से एक ऐलान है, शाम भाई जहाँ कहीं भी हैं कमेंट्री बॉक्स में तशरीफ लाएं और हमें इज्जत अफजाई का मौका दें। शाम भाई शाम सती एक मरतबा फिर वसीम आए, बॉल की वाइट बॉल हो गई है। 31 रन 1.5 ओवर। इतना मतलब मैं आपके जज्बे को सलाम करता हूँ आप भाई, बड़े दिल से आप मुझे पता है बड़े दुखी हैं, टेंशन में है, परेशानी में है, तकलीफ में है, रंज में है, गम में है, लेकिन फिर भी आप स्कोर अच्छा जी रहे हैं। वसीम ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए आए, बॉल की क्या ही खूबसूरत शॉट यहाँ पे समीर के बल्ले से आया, बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रन के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह जी, अल्लाह पाक का करम है जी। बिल्कुल मुर्शद मैंने पहचान लिया। राम स्कोर 37 रन हो चुके हैं 2 ओवर के अख्ताम पे। फर्स्ट इनिंग्स के 2 ओवर हो चुके हैं, स्कोर है 37। अभी विकेट क्रॉस करते हुए देखता जा रहा हूँ कि बहुत ही गर्म कैच, बहुत ही गर्म कंडीशन में, अंपायर भी बहुत गर्म और नरम टेपों से। बता नेक्स्ट आने वाले बॉलर है मोहसिन, बहुत ही एक सामना करेंगे फायज। तगड़ा मैच खत्म हुआ है अभी। चाचा राशिद को मैं थैंक यू कहूँगा कि अभी तक जिंदा है, बहुत शुक्रिया आपका। वीडियो को मिलके तमाम भाई एक बार शेयर कर दें।
क्रिकेट इज द पार्ट ऑफ गेम। ये हार जीत ये एक क्रिकेट का हिस्सा है। नसीम भाई सबसे पहला और आखिरी क्वेश्चन, मैं इसके बाद आपसे कोई क्वेश्चन नहीं करूंगा, आप बैठ क्यों नहीं रहे? ये विकास भाई बता रहे हैं कि आप चेयर करनी चाह रहे थे, मैंने कहा नहीं। तो मुझे अभी विकास भाई बता रहे थे कि यार नसीम भाई चेयर करनी कर रहे हैं टेंशन की वजह से, हालांकि आपकी मेरी बात मोहसिन आए, बॉल की छक्के के साथ वेलकम किया उनका फायज ने। क्या ही खूबसूरत शॉट था फायज का। तो ये चेयर करनी जो आप कर रहे थे, इसके पीछे रीजन हमें बता दें, हम यहाँ से मोस्ट वेलकम खिजर वलायत, वालेकुम अस्सलाम आशान काजी। दानिश को मेरा सलाम दें, बल्कि पहुंचाए सलाम। जैसे ही ओवर ख़त्म होता है मैं उनके पास जाके आपका सलाम पहुंचाऊंगा। वारिद भाई पहले भी मैंने आपका सलाम उन तक पहुंचाया है। मोहसिन एक मरतबा फिर आए, बॉल की दूसरा छक्का यहाँ पे फायज के बल्ले से आता हुआ। क्या ये खूबसूरत बैटिंग जारी है यहाँ पे फायज और समीर की जानिब से। 50 रन इसके साथ ही मुकम्मल हो चुके हैं। तीसरे ओवर का खेल जारी है। मोस्ट वेलकम मुर्शद मामू खिजर वलायत साहब, फखरे चौहा सैदन शाह। डॉट बॉल होगी ये। देखें यार ये the best player of the security मोस्ट वेलकम। इस ऐसा में बहुत ही अच्छा बॉल। अच्छा नसीब आपको पूरा जो मुस्कुरा रहा है, ये परेशानी गम दुख की वजह से है या अंदर से किसी की? मुर्शद क्या किया है, मैंने वाला आपको पहचान लिया था उस दिन भी जब हम मुगलिना में खेल रहे थे, तो आपने इसी आईडी से शेयर किया था मैच को, और मुझे अब तक याद है कि आपका अपना नाम नहीं लिखा हुआ फेसबुक की आईडी के ऊपर। मैंने पहचान लिया था जैसे ही आपने ज्वाइन किया। सही मैंने कहा जो सही, अभी नकीब भाई बताएंगे। एक रन आया इस बॉल पर, आई थिंक लेग बाई की सूरत में। जी नकीब में आप कितने दोस्त हमें देख रहे हैं, मेरे पास व्यूज आना बंद हो गए हैं। मोहसिन ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए, डॉट बॉल होगी ये। क्या फीलिंग है कि कैप्टन की जोर से फायर होगी? 51 रन हो चुके हैं 3 ओवर के इख्तिताम पर। नसीब भाई देखें आपको बड़ी तारीफ कर रहे थे, चुम्मी कहते हैं ना कि अपने गिराते हैं मुर्शद की जानिब से। ठीक है। और सेकंड मैंने कहा कि भाई मैं अभी भी आपको कहने जीने नहीं दूंगा, क्योंकि हमने एक मैच जीता हुआ, हमें क्वालिफाइंग राउंड नहीं खेलना। आप फायर हुए, आपको क्वालिफाइंग राउंड खेलना, वल्लाह खत्म है। और हमने आपको हराया और बहुत बुरे तरीके से हराया। 31 रन आपको 30 रन बनाया। प्लेट नसीब भाई यकीन करें, आप हार के भी जीते, अपनी बड़ी बात आपने कभी तमाम फैक्ट्री आपके साथ किसान की तरह खड़े। ये मेरा बात नसीब भाई, मैं अभी चलता हूँ इनके पवेलियन की तरफ और की तरफ मैं बंधु भाई थोड़ा सा मेरे को टाइम दो ना। बंधु भाई बात सुनो ना। दोस्त भाई इधर चला, क्या हो गया भाई इधर? तो मुराद भाई को तो फोन नहीं, मुराद भाई कहती हैं आप किसी और के साथ क्यों जा रहे हैं? मुराद भाई ये भाई ब्रदर अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू, क्या हाल है? और घर का बच्चा कामरान हैदर काजी अपने कोटे का दूसरा इनिंग्स का चौथा ओवर लिए सामना करेंगे फायज। कामरान पहला बॉल यकीनन बॉल ये जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रन के लिए। दोनों हाथ ऊपर लहरा दिए। इसके बाद आपका मैच है, हेड ऑफिस बड़ी गर्मी में है और उन्होंने कहा है कि अगर जो अभी इस मरतबा हराएगा दे जाऊं बहुत दूर हो। थोड़ा तारीख को आएंगे। कामरान ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए, अंपायर का इशारा देखना पड़ेगा, 1 ऑफ द ओवर। मोस्ट वेलकम असद महमूद। मैं बिल्कुल
तो दुआ गो हूँ आप लोगों के लिए, सब लोगों के लिए, सब भी क्वालिफाई करके फाइनल के लिए। कामरान आए, बॉल की वाइट बॉल थी, अच्छी कीपिंग यहाँ पे रोशन की, मट्टी मट्टी करके चले गए। पंजाब तो ताल्लुक रखने वाले मजीद सेंटर स्टोर के नुमाइंदा मैं और तेज तो मजबूर हाँ कि वो ग्राउंड मौजूद ने, सानू इज्जत बख्शी, बहुत शुक्रिया अमरीक भाई सब तो पहले। ते दूजा है कि तुहाडा को मैच एक मरतबा फिर कामरान आए, बॉल की अच्छा बॉल था, पैसी डिलीवरी, डॉट बॉल आएगा। गलबाजी है पंजाब का खून है, पंजाब की जनते ने सारे। शारद भाई बता दें कि मैं आपके दुख में बराबर का शरीक हूँ, कोई बंदा जब ना मिला तो मैं आपकी तरफ ही आऊंगा। कामरान ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए, और शारद को उठा के लाते हुए ग्राउंड शॉट है, फील्डर मौजूद है, उठाते हुए कहते हैं 1 रन का होगा इजाफा। सामने हाजिर बना, बहुत ही अच्छी बॉलिंग करमान के रास्ते। साबिर भाई क्या लगता है आपको, कौन सी टीम आपसे बड़े मुकाबला आने की चांस है? ओह माय गॉड, एक और अपसेट की तरफ आप जा रहे हैं, मतलब हेड ऑफिस, और ये आपका जो हेड ऑफिस कामरान हैदर काजी आए, बॉल की लेग बाय, आप उनको आसानी से जीत जाएंगे या कैच की कंडीशन आपको ऐसी लग रही है कि हेड ऑफिस आ जाएगा? 1 रन आएगा। 60 रन हो चुके हैं, एक बॉल अभी बाकी है चौथे ओवर की। मोस्ट वेलकम वसीम अहमद। एक खूबसूरत शॉट यहाँ पे फायज के बल्ले से आता हुआ, बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रन के लिए। इसके साथ ही 66 रन हो चुके हैं 4 ओवर के अख्ताम पर। अच्छा चलिए, मुझे लगता है इधर हमारा काम खत्म हो। मैं आपसे एक सवाल पूछना चाह रहा हूँ कि ये जो जी अब्दुल्ला साहब, आप क्या कहना चाहेंगे? नजीब भाई 10 की टीम मैच हार गई है, आप नजीब भाई के बारे में कुछ कहना चाहेंगे? कोई भाई कमेंट करके बता दे कि हमें अभी कितने दोस्त लाइव देख रहे हैं, मेरे पास व्यूज शो नहीं हो रहे। आपने जो कुछ कहा उनके लिए, उनसे सुना है, बहुत अच्छा ही सुना है। कहते बात वही है, जीती बाजी हार के हम किस्मत थी कुछ। लास्ट ओवर लिए हम अकील अब्बासी। ये अपने बदाम साहब का जो ऐलान था ना, इन सब को मैंने खाना खिलाना है, तो उसका दुख इनका लाजमी होगा, वो हो या ना हो, बाकी तो लगी है। राइट आर्म ओवर द विकेट, पहली बॉल वाइट बॉल। मैं स्कोर बताता चलूँ, तीसरे ओवर के इख्तिताम पे राम भाई थोड़ा सा मोबाइल की तरफ देखिएगा, व्हाट्सएप देखिएगा और स्कोर आंसर कीजिएगा हमें प्लीज, क्योंकि हमारे बहुत ही 16 दोस्त अगर देख रहे हैं तो वीडियो को सिर्फ 3 दोस्तों ने शेयर की है। स्कोर जानना चाहते हैं। इसीलिए तो हमारे इस मैच के व्यूज बहुत ही कम हैं। 17 मिनट में तो हम 800 क्रॉस कर जाते हैं और अभी सिर्फ 250 हुआ है। आपका एक शेयर मेरे लिए बहुत अहम है, हौसला अफजाई हो जाती है। जब आप शेयर नहीं करते तो दिल ही नहीं करता लाइव चलाने के लिए। एक बार तो फिर अकील आए, बॉल की डॉट बॉल होगी है। वीडियो को शेयर कर दें। एक खूबसूरत शॉट यहाँ पे फायज के बल्ले से आता हुआ, बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रन के लिए। राम भाई जरा मैसेज करना। जी इसके बाद एक और मैच है जी। क्लीन बॉल कर दिया है यहाँ पे फायज को अकील अब्बासी ने।
पहली विकेट का नुकसान हेड ऑफिस की टीम को फाइज की सूरत में उठाना होगा। माइग्रेन हो जाए एकदम मैच हारने के बाद, अगर सर में दर्द शुरू हो जाए एक अनएक्सपेक्टेड मैच हारने के बाद, एक भाई ने वीडियो को शेयर किया है, कैसे होते हैं कुछ आप बता सकते हैं? इसको देख के कमेंट कर दें किस भाई ने वीडियो को शेयर किया है। 74.3 और हमारे साथी बहुत ही प्यारे कमेंटेटर हमारे साथ ही हैं वकास, उन्होंने बताया कि 73 सर फॉर द 4.3 ओवर 74 74 रन हो चुके हैं, 4 ओवर। थैंक यू। 2 बालें अभी लास्ट ओवर की बाकी हैं। अकील एक मरतबा फिर आए, बॉल की फील्डर मौजूद थे मगर बॉल को ना थाम सके, बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 4 रन के लिए। अच्छा ये मैं अपने प्यारे और जब पहली इनिंग्स खत्म होगी तो कीती ने इतनी देर होगी देखने पे। खैर फिर भी मेहरबानी जी, शुक्रिया। क्या हुआ है? अकील एक मरतबा फिर आए, बॉल की 1 रन कंप्लीट हुआ, दूसरे के लिए जल्दी करनी पड़ेगी। फैन है उनके दिलों को झटका लगा है। अंपायर का इशारा, आउट हो जाएंगे। ठीक है, हमारे कैप्टन ने वो नहीं सोचा कि अगर हम लोग ये मैच क्लोज करेंगे तो कितने आदमी को जो है ना वो दिल के अंदर जो है ना वो झटका लगेगा। राम। लेकिन क्या करें, बस इंशाल्लाह भी कोशिश ये करेंगे कि मैच के अंदर 80 रन का टारगेट है जी, कुछ फेरो बदल करेंगे या 5 ओवर में 80 रन का टारगेट है। जो है ना कर लिया चाहिए। ये नताब भाई आपके जज्बे को सलाम है। आई थिंक 5 ओवर के इख्तिताम पे 80 के करीब टारगेट है आई थिंक। अच्छा नताब भाई, तो मैं समझ गया। मेरा क्वेश्चन है कि आपकी आधी से ज़्यादा टीम इधर फर्स्ट एड बोर्ड की तरफ आई हुई है, सब खैर है, एवरीथिंग ओके? कुछ बताना चाहेंगे कि क्या हुआ है? ये पहली टीम है जो फर्स्ट एड के अंदर बैठी हुई है। जहाँ तक मैं देख रहा हूँ सिक्योरिटी दूसरी टीमें अपने अपने कामों में लगी हुई है, लेकिन हमारे जो प्लेयर है वो इधर ही बैठे हुए हैं। मतलब भाई आप क्या लगता है आपको लुसेल 11 की टीम 80 रन का टारगेट चेस कर पाएगी कि नहीं? अपनी राय का इजहार जरूर करें। इस मैच में पता नहीं क्या मसला है, मुझे सबसे बड़ा जो दुख है वो मेरे व्यूज नहीं शो हो रहे। के ऊपर एक 2 ओवर के अंदर 33 रन चाहिए थे और जहाँ नसीम भाई ने मिस फील्डिंग किया और 4 रन चले गए, वो बहुत बड़ा दुख है मुझे। लेकिन वो दुख तो अब आपको अगले टूर्नामेंट में बढ़ेगा। 4 दोस्तों ने वीडियो को शेयर किया, अभी मेरा दिल कर रहा है कि मैं आपको ऐसे मैच दिखाऊं इस तरह करके। क्या ख्याल है? What's the plan? What's the thinking? You guys have to defend. It's hard. No. Yeah. This lady is saying it's a secret. What's our plan? Okay, don't tell us your plan. कभी भी नहीं 2 कमेंट आ चुके हैं कि लुसेल की टीम ये रन चेस नहीं कर पाएगी। Yeah, that's a great spirit. This is बहुत ही ज़्यादा हमारी नेक तमन्नाएं हेड ऑफिस के साथ। You guys also win. Best of luck, guys. This is a good, decent total. You have to defend it, and Lucerne team is about to bat. Please थोड़ा सा मैच भी जल्दी कराए दानिश। मेरी अच्छा बताओ भाई, आपके लिए गाना डेडिकेट करता हूँ आपको मैं। करना सके हम यार क्या सौदा पे बड़ा गौर कीजिएगा। करना सके हम यार, यहाँ से जो भी मैच विन करेगी वो खेलेगी सी स्टार्स के साथ। इस कीमत ही कुछ ऐसी थी। तारक भाई की तरफ जा रहा हूँ, मैच चढ़ामा। तारक भाई इधर आए ना, अभी तो वीज़े भी खुल गया पाकिस्तान के, इधर आए बाहर से रहे। तारक भाई अभी तो पाकिस्तान के वीज़े भी खुल गए, इधर आए। या तारक भाई प्लीज 1 मिनट आपका चाहिए होगा। अच्छा तारक भाई बताइए, टूर्नामेंट टारगेट डिसेंट मोहसिन भाई उनका तो पता नहीं, लेकिन आपकी कर लेती है 80 रन चेस टीम। कर पाएगी बिल्कुल। और आपका ऊपर वाला मैच है, क्या एक्सपेक्ट कर रहे हैं, कौन सी टीम
उम्मीद है मुझे कि हमारी टीम 80 रन इस टीम के खिलाफ चेस आसानी से कर लेती। बाजवा देख रहे हो, मैं कुछ और भी कहना चाहता हूँ। जी बिल्कुल, ये थे तारिक भाई जो अपने ख्यालात का इजहार कर रहे थे और बहुत अच्छी अंपायरिंग के साथ जिस तरह एग्जाम दे रहे हैं, तो वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हेड होते उनके सामने। सर भाई सारे क्रिकेट तो चलती रही है, और ये बताएं कि बाकी सब टीवी ओपन हो गए हैं, आना जाना शुरू हो रहा है, तो कैसा लग रहा है आपको? इसका मतलब है मैं ना ही कहूँ। हाँ, मुर्शद समझ गए। इंशाल्लाह तारिक भाई, ये थे हमारे तारिक भाई। मैं बताता चलूँ कि ये हमारे बहुत प्यारी मुल्क बांग्लादेश से ताल्लुक़ रखते हैं, पर इनके इन लॉज हमारे कराची पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, तो इस वजह से उनको वो खुशी का इजहार कर रहे थे। मुझे लगता है अपने बात पर थैंक से खरोचते हुए मोहसिन चौधरी के गुजर के पास लेके आया। मोहसिन गुजर, अगर मेरी आवाज़ आ रही है लाइव चलने वालों, प्लीज़ शेयर करें, सब्सक्राइब करें, फॉलो करें। ये बहुत ही ज़्यादा मेहनत करते हैं इस इवेंट को 4 चांद लगाने के लिए। मैं स्पेशल फ्लाइट लेके इनके पास आया हूँ 2-3 बातें करने के लिए। मोहसिन भाई, कैसा फील हो रहा है? कैसी लाइटिंग है? कैसा आपने बहुत ज़्यादा इवेंट कवर किए हैं, आपका बहुत वास्ट एक्सपीरियंस है इस मामले में। थोड़ा सा हमें शॉर्टली बताएंगे कि हमने जो इंतजाम किए हैं ग्राउंड के लिए, आप इनसे मुतमईन हैं या कोई बेहतरी की अगर गुंजाइश है तो वो भी प्लीज़ बताइए हमें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया आपका नफीस भाई। ग्राउंड की सूरत हाल बहुत ही बेहतरीन है, लाइटिंग भी बहुत ज़बरदस्त है और क्या ही इंतज़ाम है, बहुत ही खूबसूरत इंतज़ाम है। यहाँ पे बॉल जैसे ही बॉल बाउंड्री के बाहर जाती है तो फ़ौरन वापस आती है। बॉल पिकर्स काफ़ी मेहनत कर रहे हैं। आप तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का शुक्रिया। मैच को स्टार्ट करते हैं, और जो दोस्त हमें लाइव देख रहे हैं उन तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को शेयर करें। जो ग्राउंड में बैठे हुए हैं, अगर आपके हाथ में मोबाइल है तो मोबाइल को उठाएं और वीडियो को देखें और शेयर कर दें। यहाँ पे जो मैच अभी आप लाइव देख रहे हैं, वीडियो में वही आपको 2 बॉल के बाद नजर आएगा मोबाइल के ऊपर, आप उसमें रिव्यू भी देख सकते हैं। बहुत शुक्रिया। पहला बॉल यहाँ पे समीर की जानिब से फेंका गया, डॉट बॉल होगी। शुरू करूंगा। बहुत शुक्रिया मुर्शद। सिगरेट ला लगा उधर मोड़ी की ना। क्वेश्चन जब ये जन्म लेता है, अब ये महीना आपका क्या तैयारी में गुजरेगा, क्या जो भी आप भाई को बता। पहली बॉल पे 1 रन आया था लेग बाई की सूरत में। समीर एक मरतबा फिर आए, बॉल की 1 और रन कंप्लीट हुआ। तो आप क्या तवज्जो देंगे उसको मजीद बेहतरी के लिए? और मैं आपको बताता चलूं कि 79 रन का 17 दोस्तों ने हमें ज्वाइन कर लिया है। तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का शुक्रिया। और हेड ऑफिस ने जो लुसेल के सामने 80 रन का टारगेट दिया है, ओपनर आए बैट्समैन कामरान और उनके साथी समीर ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए सामना कर रहे हैं कामरान। यहाँ पे बॉल हवा में, फील्डर बॉल के पीछे है, बॉल 3 फील्डर पहुंचे हैं, 2 रन यकीनन आ जाएंगे। स्कोर करता हुआ धीरे धीरे 4 रन, .3 बॉल 4 रन। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है जी? वालेकुम सलाम। बिलाल नसीर, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? पहले ही आउट हो चुकी है, ठीक है, तो हम तो पहले भी समीर ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए। तो हमें और काफी एक छोटी सी अपील थी, लेकिन एम्पायर ने उसको नकार दिया। तो पहले भी हमने सेमीफाइनल 2-3 हारे हैं, तो वो तो हमको दुख है ही, ये भी दुख हमको अगले महीने तक झेलना पड़ेगा, ठीक है।
जी मतलब भाई सेमीफाइनल हारने का दुख थोड़ा सा आपको पता है कम होता है, जेब से अच्छा रहता है वो दुख, ये दुख थोड़ा सा जेब से भी अच्छा नहीं रहता। एक मरतबा फिर समीर आए बॉल की, आपको बहुत लगाव है, 1 रन कंप्लीट, और आप बड़ी जद्दोजहद 2 रन आ जाएंगे। जीवन के आप कंट्री में भी उसका बकअप और साथ देने से बाज नहीं आते। आपकी कोशिश 16 लोग हमें देख रहे हैं मिलके तमाम भाई, एक बार वीडियो को शेयर कर दें। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक ठाक। क्या फीलिंग है? बिल्कुल भले वीडियो को शेयर मारो। फीलिंग बताइएगा कि क्या है आज खाने में, क्या खाएंगे या नहीं खाएंगे या कुछ भी नहीं खाएंगे, क्या मतलब इस मामले में बताएंगे हमें आप? यहाँ से जो भी टीम विन करेगी वो खेलेगी खाने की ये कि CS स्टार्स के साथ। नया हमको एक कोई अच्छी एक टीम से अगला मुकाबला जो भी टीम जीतेगी वो जाएगी सेमीफाइनल में, और सेमीफाइनल में आई थिंक उनका मुकाबला होगा हमारी टीम PMV ऑपरेशंस के साथ। सिक्योरिटी की तरफ से बाजवा, अमजद अब्बासी, वकास जरीन रेडी हो सेमीफाइनल के लिए कि नहीं? वाइट बॉल होगी ये। थैंक यू वेरी मच लतीफ भाई। और स्कोर की तरफ आपको लेता चलो, स्कोर हमारा 7 रन और 5 गेंदें इस ओवर की। 7 रन हो चुके हैं जी, 1 बॉल बाकी है पहले ओवर की। कामरान डॉट बॉल होगी, 1 ओवर के इख्तिताम पे स्कोर हो चुका है 7। 1 ओवर 7 रन। ऐसी बल्लेबाजी रही। और जिस तरीके से हेड ऑफिस जो गेंदबाजी कर रही है, एक लगता है कि लुसेन के लिए एक साईं जी और आओ ना, अंकुश लगा हुआ रनों के ऊपर। ए मोबाइल दो दानिश की, ओ अंपायर खड़ा, जल्दी जाओ नस के, ओ खलता सामने। लंबा 80 रन का टारगेट, 80 रन टू विन द मैच। आदल फाइज आ चुके हैं बॉलिंग के लिए। पहली बॉल ग्राउंड शॉट खेले अकील अब्बासी, 1 रन कंप्लीट हुआ। 1 रन पूरा किया। एक बार इत्तफाक करना होगा। 8 रन 1.1 बॉल। सामना करेंगे कामरान, बॉलिंग के लिए आए हैं फाइज। एक मरतबा फिर फायज आएंगे बॉलिंग के लिए। लेग बाई की सूरत में 1 रन मिलेगा। कैसे भी करके रन बटोरने हैं यहाँ पे बस, कैसे भी आएगी। मलिक अली, भाग के ले ये किधर हो रहा है मैच जी? मलिक अली, ये मैच QDSBG क्रिकेट ग्राउंड लोसेल कतर में हो रहा है। मोस्ट वेलकम वीर मलिक। फाइज। फायज ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए, व्हाइट बॉल को छेड़ा है यहाँ पे अकील ने। लगता है कि यहाँ पर एक रन आउट का चांस था, लेकिन लगता है कि हेड ऑफिस वाले भी सोचते हैं कि एक रन मुश्किल नहीं। अगली बॉल सामना करेंगे कामरान। मिथिलेश बोल रहे हैं जी, 6 आ चुका है छक्का। बेहतरीन शॉट। पहला छक्का कामरान हैदर काजी के बल्ले से आता हुआ। आसमानी छक्का। स्कोर करता हुआ 16 रन 1 से कम ऑन कामरान। 3 रन। कामरान ने मिथिलेश भाई आपकी सुन ली। 16 रन, स्कोर अभी भी लंबा, 80 रन का टारगेट। एक मरतबा फिर फायज आए थे बॉलिंग के लिए। 1 रन कंप्लीट हुआ। ग्राउंड शॉट है, फील्डर मौजूद है, एक बार इत्तेफाक करना होगा। 1 रन का और इजाफा हो गया। स्कोर करता हुआ 17 रन। 17 रन हो चुके हैं। दूसरे ओवर का खेल जारी है। जीतना है तो एक अच्छी फायज आए, व्हाइट बॉल। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह वीर मलिक। जा रहा है, जो तमाम लोग ने मजबूर किया ये फोन खाने के लिए। हमने कहा कि ये नसीब भाई की तरह से जी 5 ओवर का मैच है मलिक अली, 5 ओवर का मैच है। यहाँ पे उठाया है बॉल को, बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन से बाहर 6 रन के लिए। इसके साथ ही 2 ओवर का इख्तिताम हुआ है। चलते हैं स्कोर बोर्ड की तरफ। 24 रन हो चुके हैं जी 2 ओवर के इख्तिताम पर।
आशान काजी रिकॉर्डिंग ऑन कर लें। 2 hours and 24 runs. 18 लोग हमें लाइव देख रहे हैं। तमाम दोस्तों की मोहब्बतों का शुक्रिया। वीडियो को मिलके तमाम भाई एक बार शेयर कर दें। इस मैच में हमारे व्यूज बहुत ही कम है। 18 balls, 56 runs in the match. हर गेंदों पे 3 रन की दरकार। 18 गेंदे 56 रन। जी जी बिल्कुल नेक्स्ट मैच है अजहर। 24। मेरे ख्याल में मैं आपको 5वीं बार ये बता रहा हूं कि नेक्स्ट मैच है। यहां से जो भी टीम जीतेगी वो खेलेगी CS स्टार्स के साथ। अतीक और दानिश। नहीं दो मतलब आशान क्या बोलना चाह रहे हैं? चलाया जा रहा है। वीडियो की रिकॉर्डिंग नहीं करनी है आपने? हमारे ऑफिसर्स थोड़े स्लो हैं। मिस्टर फर्नांडो इज कृष्णा कृष्ण कृष्ण है जी बॉलर। अगर ये नहीं होता है कामरान अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कामरान को भी मैं डिस्टर्ब नहीं करना चाहता। कामरान कामरान सलाम आशान की तरफों कर ही सटिया मैं डिस्टर्ब। मोस्ट वेलकम तारिक चौधरी। कृष्ण पहली बॉल वाइट बॉल। चाचा सफदर की ये फोटो कॉपी है। कृष्ण ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए सामना करेंगे अकील अब्बासी। कृष्ण आए, ये भी वाइट बॉल ही होना था। बॉल हवा में है, कैच नहीं कर पाए। 2 रन आ जाएंगे। ये गाना नसीम भाई के लिए। सैड सॉन्ग्स लगाए गए हैं पीछे बैकग्राउंड में, आपको आवाज आ रही होगी। नसीम भाई की फरमाइश पे सैड गाने लगाए हुए हैं। कभी खुशी कभी गम। कोई बात नहीं नसीम भाई, हमारी दुआएं आपके साथ हैं। इंशाल्लाह आपकी टीम नेक्स्ट टूर्नामेंट में जरूर क्वालिफाई करेगी सेमीफाइनल के लिए। कृष्ण एक मरतबा फिर आए, बॉल की ग्राउंड शॉट अकील की जानिब से। 1 रन कंप्लीट हुआ। एक बार इत्तेफाक करेंगे। और इस 1 रन के साथ स्कोर बढ़ता हुआ धीरे धीरे 29 रन 2.2 आवर 29 रन 2.2 आवर। नसीम भाई कैमरे तो बहुत दूर ने। नसीम भाई मैच हारन तो बाद नजर ही नहीं आए। 16 बॉल 16 गेंदे 51 रन। ये समीर का ओवर बनता था। जी बिल्कुल समीर का ओवर बनता था, मगर पता नहीं क्या सोच के उन्होंने इस बॉलर का ओवर दे दिया कृष्ण को। हालांकि कृष्ण कोई इतने खास बॉलर तो नहीं लग रहे मुझे। डॉट बॉल होगी ये। काफी अच्छी बॉल, पूरी तरीके से बैट्समैन को देख किया कामरान, जो कि समझ नहीं पाए और अपने आप से नाखुश। अगर ये लुसेल को ये मैच जीतना है तो गगनचुंबी चक्के दिखाने होंगे आसमान की तरफ। अगली बॉल
क्या मसला है, कामरान से हिट क्यों नहीं लग रही? कीपर जो कि एक अच्छी यहाँ पर अपनी बाल का वेट ही नहीं कर रहे हैं, बाल स्लो आ रहा है। बॉल के पीछे भाग रहे हैं और इस टूर्नामेंट के अंदर कुछ चेंजिंग का ग्रुप देखने के लिए मिलेगा। 2 बॉल इज रिमेनिंग, 30 रन। एक मरतबा फिर कृष्ण आए, बॉल की ग्राउंड शॉट खेलें, अकील फील्डर मौजूद, 1 रन कंप्लीट हुआ। पूरा किया और अच्छी फील्डिंग, जहाँ तक देखा जाए अभी तक हेड ऑफिस के खिलाड़ियों ने अच्छी फील्डिंग की यहाँ पर। बेहतरीन फील्डिंग, गुड फील्डिंग। 14 ओवर की लास्ट बॉल, लास्ट बॉल है जी इस ओवर की। अभी तक इस ओवर के अंदर 4 रन आए। 4 रन का ये ओवर जा रहा है। 5 हो गए हैं, 5 रन का ये ओवर। पूरा किया, स्कोर बढ़ता हुआ। विकेट तो नहीं लिया इस बॉलर ने, मगर बॉलिंग अच्छी करके। 32 क्या कहेंगे आसिफ कमाल बाजवा? 12 गेंदे 48 रन, 12 चौका। कामरान और अकील बिल्कुल थके हुए नजर आ रहे हैं। 12 बॉल टू 48 रन, 12 बॉल पे 48 रन चाहिए। 48 रन। ऐसा लग रहा है कि दिल्ली लुसेल किंग्स 11 की पहुंच से दूर हो चुकी है। टीम कैप्टन आए हैं समझाने के लिए, इस्माइल। भाई कल का खेल याद आ रहा है। इस्माइल काफी गुस्से में है। तो इतना टूटा हूँ कि सोने से बिखर जाऊंगा। मैं तो इतना टूटा हूँ कि सोने से बिखर जाऊंगा। और अगर आप मुझे और दुआ दोगे तो मैं मैं आपके शेर समीर को साथ देना चाहता हूँ। अपने कोटे का दूसरा इनिंग्स का ना कि मेरे दिल को खून के आंसू रुलाना चौथा ओवर लिए चाहिए। सामना कर रहे हैं कामरान। क्या ही खूबसूरत शॉट यहाँ पे कामरान के बल्ले से, बुलंदो बाला छक्का। हम समझ रहे थे कि मैच कुछ होने वाला है, लेकिन कामरान जब तक विकेट पे हैं कुछ भी लोकल हैं ये लड़के जी, लोकल नहीं है ये, सारे इंटरनेशनल हैं। प्यार हो रहा है। जीत हो जाए। जो बॉलिंग पर मौजूद है मेरे ख्याल में वो श्रीलंका से हैं, जो बैटिंग पे हैं वो हैं पाकिस्तान से, धीरे धीरे जो अंपायर खड़े हैं लेग अंपायर वो बांग्लादेश से हैं, वो भी सी स्टार्स की टीम में खेल रहे हैं। यहाँ पे 5 कंट्रियों के आदमी खेल रहे हैं। आते हो यहाँ पर और एकजुट होकर पूरी टीम खेल रही है। जो कि कामरान प्रेशर ले गया जी, बिल्कुल कामरान काफी प्रेशर में है। समीर की सामना करेंगे कामरान। स्कोर अभी भी 30। समीर ओवर का नेक्स्ट बॉल लिए, अगेन डॉट बॉल। 38 रन, 3.3 आवर। 9 गेंदे, देखा होगा अभी कामरान को आपने। 42 रन। एक मरतबा फिर समीर सामना करेंगे कामरान हैदर काजी। समीर आए, बॉल की वाइट बॉल। बहुत अच्छी गेंद और पूरी तरीके से बैट्समैन को बीट किया। और 8 गेंदे, 42 रन। व्हाइट बॉल, अंपायर का इशारा, व्हाइट बॉल। 39 रन, 9 बॉल, 41 रन टू विन द मैच। 9 बॉलों पे 41 रन दरकार है जीतने के लिए लुसेल 11 की टीम को। उठा के खेला इस बॉल को, बॉल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रन के लिए। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह हसरत बिलाल। एक मरतबा फिर समीर आए, बॉल की एक खूबसूरत छक्का कामरान के बल्ले से आता हुआ। 2 कंटिन्यूसली छक्के लगा चुके हैं कामरान। अपना जलवा दिखाते हुए ग्राउंड के ऊपर और इसको बढ़ता हुआ धीरे-धीरे 54 हो चुका है।
एक मरतबा फिर समीर आए बॉल की, बीट हुए यहाँ पे कामरान। एक रन मुकम्मल हुआ, रन आउट का खतरा, बॉल को कलेक्ट ना कर पाए समीर, 2 रन आ जाएंगे। फिफ्टी थ्री 53 है जी रन, 6 बालों पे 23 दरकार, जो 27 रन बाकी है 6 बालों पे। लिविस हैं बॉलर, लिविस आए बॉल की, 1 रन आएगा। आउट कर दिया है, यहाँ पे क्लीन बोल्ड हो जाएंगे कामरान हैदर काजी, पहली विकेट गंवाई है लोसेल 11 की टीम ने। सखीदाद पश्तो मुझे नहीं आती, क्या बोलना चाह रहे हैं आप, उर्दू में लिख दें। पांच छक्के क्या लगाने थे, प्रोग्राम भी बढ़ गया है। अव्वल आए हैं बैटिंग के लिए। नहीं बढ़ा, बढ़ गया। यहाँ पे देखना होगा कि क्या बनता है। बाल जाएगी बाउंड्री लाइन के बाहर 6 रन के लिए। अव्वल अच्छे प्लेयर हैं। आहो बिल्कुल इंजी गल है, इधर काम करते हैं और इधर ही खेलते हैं। वीडियो डन, आउट होने की ग्राउंड शॉट है जी, 1 रन मुकम्मल हुआ, 2 रन आ जाएंगे। आपके लिए एक बिग अनाउंसमेंट आई है इस्लाम चट्टी की तरफ से। इस्लाम भाई का कहना है कि अगर आप एक छक्का मारेंगे तो आपको 300,000 का इनाम दिया जाएगा। 300,000 कैश। लेविस आए बॉल की, डॉट बॉल हो गई है। लो जी, 2 बॉलों पे एक छक्का अगर मारेंगे तो इनको 300,000 का नगद इनाम दिया जाएगा। मैं भाई को बताना चलो भाई जी, 300,000 है भाई भाई। लास्ट बॉल है, फुल टॉस। ओके जी, मिलते हैं आपको अगले मैच के साथ जो कि थोड़ी देर में शुरू होगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। हेड ऑफिस की टीम यहाँ पे मैच जीत चुकी है। अभी इनका मुकाबला होगा CS स्टार्स की टीम के साथ। उस मुकाबले में आप दोस्तों ने हमें ज्वाइन करना है। उनमें से अगले मुकाबले में जो भी टीम जीतेगी वो सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करेगी और सेमीफाइनल इंशाल्लाह कल खेला जाएगा। दीजिए इजाज़त, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।